good morning from Guangzhou. The trip from Bombay to Guangzhou was very rushed up, so I could not make a video. So finally I landed in Guangzhou. This is solely a business trip, so I'm alone, no kids, no family. I'm with my friend Anurag. Hi, say hello. So we boarded this Cathay Pacific from Bombay at 10:40. It's the shortest flight available to Guangzhou. We landed morning 7-ish at Hong Kong. Quick half an hour layover, and then we boarded our next flight for Guangzhou. Guangzhou is a 1 hour, you know, fly from Hong Kong. The airport was not so crowded as we had expected post a long lockdown. The visa process was very fast. The immigration guys were pretty quick here. Make sure to get your health quarantine done. There is an app which you can download and get the screenshot of that app on your phone. That is something you will require to enter China. Hello, so just took a quick shower and we are down waiting for our cab to come to go to Canton. It's a cold day here, so it's fun. I'm coming from Bangalore where it was warm, so I'm kind of enjoying the cold weather here. Just look around. अनुराग ने सबको काम पे लगा के रखा हुआ है. ही जस्ट चेकिंग कि किस फूड में एग है किस में नहीं है. एंड द एंटायर होटल स्टाफ इज बिजी विद दैट. सो इज बेसिकली यू हैव टू पिक अप सैलेड फ्रॉम दीज थिंग्स एंड देन यू हैव टू पुट देम इन द बॉइलिंग वाटर एंड देन यू बेसिकली पिक देम बैक अप फ्रॉम हियर. लुक्स इंटरेस्टिंग इजन्ट इट. गुड मॉर्निंग. तो सोने का मज़ा ही कुछ और था. अभी गॉट अप एट 7:30 इन द मॉर्निंग एंड क्विकली रश फॉर ब्रेकफास्ट. कल पूरे दिन वी डिडंट हैड वन फुल मील, सो वी थॉट वील कम फॉर ब्रेकफास्ट. तो चाइना में यू हैव गॉट सो मेनी ऑप्शंस, बट इफ यू आर वेजिटेरियन एंड इफ यू ईट ओनली चिकन द ऑप्शंस गेट फर्दर स्क्यूड.
So I'm having dragon fruits, omelette and some cereals for breakfast. Mere saath Anurag hai, he's a hardcore veg and he's been struggling a lot for breakfast. He's been opening a Google Translator and asking the chef for every product, for the ingredient. Well, it's better to be safe than sorry. And then we'll take a quick shower. Mera aankh jo hai wo Chinese gunde ki tarah ho gaya hua hai because of the good sleep that I had. Aur aaj 9 baje Canton ka bus hai and then we reach there by 9:30 and then a long rushed up day. Shaam ko thoda masti karne ka mauka milega because aaj last day hai Canton ka aur kal hum fly kar rahe hain Ibu ke liye. So evening we plan to go somewhere, some city seeing. There is a very nice place called Shenzhen Towers in Guangzhou. That's a good place to go. And we'll also go to the malls, check out the local retail stores. That's always very intriguing to see their displays, have some dinner outside and then come back. China, most of the places, you don't have Facebook, you don't have Google, you don't have Google Map, you don't have WhatsApp, you don't have Insta. ये अनुराग ब्रेकफास्ट कर रहे हैं अभी. सो दिस वीडियो इज फॉर हर वाइफ ताकि शी कैन सी कि ही हैज लॉट्स ऑफ फूड. क्या स्ट्रगल खाया है, कितना स्ट्रगल किया है. ये सीरियल बोल खा सकते हो यार. आई एम सिटिंग इन अ बस राइट नाउ टू गो टू कैंटन फेयर. ड्यूरिंग दिस कैंटन टाइम जितने भी होटल्स हैं ना, दे हैव दिस फ्री शटल बस फ्रॉम द होटल टू द कैंटन. सो जब आप होटल बुक कर रहे हो कैंटन में, एंड इफ यू कमिंग फॉर कैंटन, यू कैन चेक विद द होटल वेदर दे प्रोवाइड यू फ्री शटल बस. इफ यस, यू कैन अवेल दैट. आज के मॉर्निंग का दो ज्ञान. पहला, ईवी आज नहीं, पिछले 10 साल से चाइना के कल्चर में घुस चुका है. हर इंसान यहाँ पर ईवी के बाइक्स और लास्ट माइल डिलीवरी यूज़ करता है, जिसके कारण इनका जो फ्यूल पे डिपेंडेंसी है बहुत ही लो है. और ईवी यहाँ पे कोई फैशन या शौक नहीं है, लोगों ने ईवी को अपना मैंडेटरी यूज़ बना लिया है. ईवी के छोटे छोटे ट्रक्स, जो डिलीवरी के ट्रक्स होते हैं, वो जो बाइक्स होते हैं, दे आर ऑल ईवी व्हीकल्स. और दूसरा, पूरे चाइना में कहीं पर भी यू नॉट सी होर्डिंग्स, पॉलिटिकल होर्डिंग्स, लोगों के पर्सनल एजेंडा के होर्डिंग्स, जिसके कारण शहर बहुत ही सुंदर दिखता है. सो ये दोनों चीज़ें हैं जो वी यू नो मिस अ लॉट बैक इन इंडिया व्हेन वी कंपेयर विद चाइना. पिछले 2 दिन से हम अनुराग के लिए एक वेज खाना ढूंढ रहे हैं जो हमको अब तक नहीं मिला. एक मशरूम और राइस तक नहीं मिला. फाइनली अभी हम लोग बनाना खा रहे हैं. सो ये देखो, ये पूरा बनाना अभी अनुराग को अकेला खाना पड़ रहा है क्योंकि 2 दिन से वेज खाना नसीब नहीं हुआ है. मैंने तो अभी अपने लिए राइस और चिकन ऑर्डर किया है, बट जो वेजिटेरियंस हैं भाई, अपना देख लेना चाइना आने से पहले. अभी ये मेरा लंच आया है, इसमें ब्रोकली है, थोड़ा चिकन है, अंडा है और स्टिकी राइस है.
5 in the morning. We are taking a flight from Guangzhou to Yiwu. Yiwu is towards the east part of China. It's very close to Shanghai. We are taking a 2-hour, 2.5-hour flight. Just got up, took a quick shower, and then we are heading to the airport now. The airport is 1/2 hour from the city, Guangzhou Baiyun Airport. We've just landed at Yiwu Airport. Coming out of the airport now. Weather yahan pe thanda hai as compared to Guangzhou. Abhi ka temperature yahan 20 degree hai. Aur it's a military airport. To China mein bada hi weird rule hai. Unhone jitne bhi plane ke windows the na, sare niche karwa diye the. Aur bahut hi mandatory tha ki plane ka ek bhi window upar nahi rahega. So abhi humne apna luggage liya bahar aaye. And now we are going to the hotel. कार है जो हमको पिक करने आया है और ये वो शहर है वेज से परेशान अनुराग जान तभी हमने अपना शॉफर ड्रिवन कार बोर्ड कर लिया है और अभी हम जा रहे हैं अपने होटल की तरफ फ्लाइट बहुत ही बकवास फ्लाइट था मतलब कंफर्टेबल था इतने थके हुए थे हमने फ्लाइट शुरू होते ही वी स्लेप्ट दे गेव अ चिकन बर्गर एक ही ऑप्शन था वेज वालों के लिए नो कंसीडरेशन खाना है खाओ नहीं खाना भूखे रहो चाइना सदर्न एयरलाइंस एंड द गुड थिंग इज जब लैंड हुआ प्लेन तो टैक्सी वे पे आधा घंटा प्लेन रुका रहा क्योंकि दे डिडंट हैड अ शटल बस टू टेक द पैसेंजर्स टू द टर्मिनल उन्होंने सॉरी बोल के बोला कि ये ईवू एयरपोर्ट पे शटल बस नहीं है एक ही शटल बस है इसके कारण देर लग रहा है सो एनी हाउ फाइनली हम बाहर निकल गए और ये बूढ़ा एक अंकल हमारा वेट कर रहे थे चंदन का नेम कार्ड लेकर के मैंने पहले ही होटल से बात करके बुक करा दिया था स्टेइंग एट बेस्ट वेस्टर्न जो कि बिल्कुल ईवू मार्केट के बीचों बीच है उससे ट्रैवल करना बहुत ही ईजी होता है और मैं इस प्रॉपर्टी में पिछले 10 साल से आ रहा हूँ इट्स अ वेरी वेल नोन प्रॉपर्टी आज ऑलमोस्ट 3 दिन के बाद इंडियन खाना खाया है मज़ा आ गया और दुनिया में कहीं भी रहो ना बट अगर इंडियन खाना मिल जाए लाइफ इज सेट आई ऑर्डर्ड बटर नान एंड वेज कोल्हापुरी और वेज बिरयानी और एक रायता एंड इट्स अमेजिंग आत्मा तृप्त हो गया वेज खाना खा के और इंडियन खाना खा के आज अब मैं ऑर्डर करने वाला हूँ एक देसी कड़क चाय And after that, the whole cycle will be over. Thank you.
section. You basically pick all the veg and the meat that you want, and you put them in a hot pan, and you steam them over there. Morning from Ibu. This is my day 2 in Ibu and the weather is absolutely amazing. पता नहीं मैं जहाँ जहाँ जाता हूँ weather इतना अच्छा क्यों हो जाता है. So just let me show you around. It rained last night and it's kind of freezing cold. It's बहुत ठंडी लग रही है अभी यहाँ पे. I never expected this weather right now. And this is the market from where we'll be entering. My hotel is right here. Look at the clouds. मेरा लंच है आज का. आई एम टेकिंग सम राइस, सम चिकन, डाइस चिकन, बॉइल्ड चिकन और यू कैन मिक्स एंड मैच हियर. चाइना के स्विगी वाले हैं. देखो सिगरेट पीते हुए ड्राइव करने करके आया भी है. छतरी भी है उसकी तरह. और अभी ये जा रहा है डिलीवरी करने. बंदे का ड्रेस कोड देखो. मैंने होटल को बोला है कैब बुक कराने के लिए टू टेक मी फॉर अ डिनर और वो अभी स्ट्रगल कर रहा है कैब बुक कराने के लिए. क्या फार ठंडी है गाइस. मैंने जस्ट एक नॉर्मल हुडी पैक किया था और अभी टेम्परेचर ऑलमोस्ट 12-15 डिग्री है यार. बारिश के बाद इट हैज़ बिकम मोर कोल्ड. दिन भर मजदूरी करने के बाद अब आई एम गोइंग आउट टू हैव सम गुड इंडियन डिनर. अनुराग और मैं डिनर करने जा रहे हैं और यहाँ से 2 किलोमीटर की दूरी पे जगह है. इट्स कॉल्ड चेंगबेई रोड जहाँ पर सारे इंडियन रेस्टोरेंट्स हैं. हम लोग कल भी गए थे खाने, आज भी जा रहे हैं खाने. दिस प्लेस इज़ कॉल्ड वतन जहाँ पर हम लोग खाने जा रहे हैं एंड लुक फॉरवर्ड टू सम गुड इंडियन फूड. ये हमारी कैब की महिला ड्राइवर हैं और ये महिला सशक्तिकरण का अलग ही लेवल है. यहाँ पे टेस्ला ड्राइव कर रही है ये. और ये हमारा कैब है जो हमको डिनर के लिए लेके जा रहा है. We are having dinner at this restaurant called Vatan. It's a Nepali restaurant, Indian and Nepali cuisine. Jam packed hai bhi Indian logo se and you can have good authentic Indian cuisine here. Humne order kiya hai, let me show you, veg biryani. Aur humne order kiya hai ek roti aur paneer lababdar. That's what we have ordered and the food looks amazing.